देखिए फ्रेंड्स, हेलो फ्रेंड्स, ये हमारे पास है 150 डिस्कवर। यहाँ देखिए न्यू मॉडल। इसका इंजन रिपेयर हुआ है दूसरे शॉप में। इसका बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है। देखिए पूरा पैकिंग वैकिंग देखिए न्यू लगा हुआ है। हेड में भी देख सकते हैं अंदर न्यू गैसकेट पैकिंग बॉन्ड लगा हुआ है। पूरा इंजन का काम सुनाते हैं। इसका आवाज़ कैसा है ये देखिए कितना खर्चा कर रहा है। तो देखिए किस तरह साउंड है, आप सुन सकते हैं। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, इसमें टेंशन लेने वाला बात नहीं है कि मैकेनिक अच्छा काम नहीं किया, ख़राब किया, ऐसा कुछ नहीं है। बस इसमें एक छोटा सा प्रॉब्लम हो गया है जिसमें मैकेनिक का गलती नहीं बोल सकते। कोई भी भाई गलत काम नहीं कर सकता। किसी भी मैकेनिक को हम बदनाम नहीं कर रहे। बस छोटा सा वीडियो इसलिए बना रहे हम कि ताकि किसी के साथ भी ऐसा हो तो वो टेंशन ना ले। ठीक है, ये देखिए नट भी लूज़ हो गया। ये मैं नहीं किया, ये ऐसा ही लूज़ था। मैं अभी इसको टच किया तो घूमने लगा। तो मैं इसको दिखाता हूँ क्या प्रॉब्लम है। देखिए भाई, मैं एक वीडियो में भी लाइक सब्सक्राइब के लिए मैं वीडियो नहीं बनाता, ना मैं किसी का बुराई करता। मैं सिर्फ हेल्प करना चाहता है। मेरे वीडियो से अगर किसी का भी हेल्प हो तो आप देख के अपना काम कीजिए, और मुझे इससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए आप लोग से। बस सिर्फ वीडियो देखिए, आप अपना काम कीजिए। लाइक सब्सक्राइब की मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। ये देखिए मैं इसमें एक स्प्रिंग है वही ख़राब हो गया, इसके लिए ऐसा साउंड कर रहा है ना। देखिए जैसे हम इसको डाल करके टाइट कर देंगे ना, ये बंद हो जाएगा। देखिए रिटर्न फेंक रहा है। देखिए हम इसको टाइट करके अभी आपको आवाज़ सुनाते हैं। ये देखिए पूरा टाइट हम कर दिए। अभी देखिए इसका साउंड एकदम बिल्कुल अच्छा हो गया। ये देखिए सुन सकते हैं, देखिए आवाज़ सुन सकते हैं एकदम। देख लीजिए क्लियर है, कोई साउंड नहीं, देख सकते हैं। देख लीजिए एकदम साउंड पूरा नॉर्मल हो गया। जैसे इसको छोड़ेंगे फिर से साउंड करेगा। ये देखिए जैसे निकालें, ये देखिए ये फिर से साउंड करने लगा। तो ये ख़राब हो गया टेंशनर। इसको चेंज कर देंगे तो पूरा गाड़ी रेडी हो जाएगा। ठीक है, हम लोग मैकेनिक है तो इसको स्प्रिंग एक डाल करके और ठीक कर सकते हैं, लेकिन वो मत कीजिए, चेंज कर दीजिए अगर कोई कस्टमर हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। ठीक है, ये देखिए कुछ नहीं, बस इसका एक स्प्रिंग ख़राब हो गया। दिखाते हैं हम फिर से आपको। ये देखिए अब साउंड पूरा चला गया। जैसे हम इसको निकालेंगे ये पूरा साउंड करेगा। ये देखिए फिर से साउंड आ गया। देखिए तो ऐसा कुछ नहीं है, बस छोटा सा मिस्टेक है। ये स्प्रिंग ख़राब हो गया तो इसमें मैकेनिक का गलती नहीं है। मैकेनिक अच्छा काम किया, जो भी काम किया मेरा भाई। ये केरल से वीडियो बना रहे, ऊपर का शॉप है एक तो मेरे ऊपर, उधर ही काम किया, तो इसमें कोई टेंशन नहीं है। छोटा सा काम था। अगर ये वीडियो लगा अच्छा तो आप देखिए और अपना काम कीजिए। लाइक सब्सक्राइब का मुझे ज़रूरत नहीं है। मैं सिर्फ शौक से वीडियो बनाता हूँ कि आप लोग देखिए, अच्छा लगे तो अपना काम कीजिए, और इससे ज़्यादा मुझे कुछ नहीं चाहिए। अगर कुछ गलती हो गई हमसे तो उसके लिए सॉरी भाई। ठीक है।